एक कस्टमर का स्प्लिट एसी है जिसको हमें खोल के देना है और बाद में फिट भी करना है, क्योंकि कस्टमर अपना घर शिफ्टिंग कर रहे हैं। तो अभी हम आए हुए हैं मीरा रोड में, फटाफट कस्टमर घर पे आ जाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, हमारा एक चैलेंज है 0 to 1 लाख रुपीज़ इन 75 डेज। ये है डे 9। तो सबसे पहले हम एसी के आउटडोर से गैस को लॉक कर देंगे, उसके बाद से हमारे इंडोर को खोल देंगे। तो इंडोर खोल के हमने नीचे ले लिया, उसको पैक कर देंगे। उसके बाद से इंडोर की स्टैंड की पारी है, तो उसको हम फटाफट खोल लेते हैं। इंडोर का स्टैंड खोलने के बाद से पारी है आउटडोर की, तो आउटडोर का वायरिंग वगैरह खोल के हम उसको भी खोल देते हैं। फाइनली हमने अपने एसी को इंस्टॉल कर दिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर आपको भी अपना एसी शिफ्टिंग कराना है, इंस्टॉल कराना है, तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये एसी को हम ही फिट करेंगे, शिफ्टिंग हो जाएगा उसके बाद। और जैसा कि आप देख सकते हैं पूरा काम हमारा हो चुका है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब जरूर करना।